अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं शोएब हसन। लेट्स मूव फैशन में वेलकम करता हूं। तो दोस्तों आज हमारे पास मौजूद है ओप्पो का A15 जिसमें मिलने वाला है 3 कैमरे का कमाल सेटअप। इसी के साथ बताना चाहूंगा इसके अंदर खास बात जो है इसका सेंसेशनल लुक है और काफी खूबसूरत लगने वाला है ये फोन। इसी की प्राइसिंग की भी बात करेंगे। पाकिस्तानी मार्केट में लॉन्च हुआ है 21,000 की प्राइसिंग के साथ, जिसमें मिलने वाली 32GB 3GB रैम। तो चलिए चलते हैं अनबॉक्सिंग की तरफ और दिखाता हूं इसका फर्स्ट लुक कैसा होने वाला है। खास बातें आपको बताना चाहूंगा, यहाँ पर 21 सीन्स रिकग्नाइज करेगा ये फ़ोन और आपको अच्छी पिक्चर प्रोवाइड करेगा और अच्छी पिक्चर कैप्चर करके देने वाला है। इसी के साथ बताना चाहूँगा यहाँ पे आई प्रोटेक्शन भी मिलेगी स्क्रीन के थ्रू, यानी कि आपके फ़ोन की रोशनी को कम या ज़्यादा करेगा एज पर योर नीड। इसी के साथ ये फ़ोन मिलने वाला है PTA अप्रूव्ड। और कीमत की बात करूँ तो 32GB 3GB रैम के साथ ये फ़ोन मिलेगा आपको 21,000 के लगभग, ऊपर नीचे हो सकता है। ये डिपेंड करता है आप कितना डिस्काउंट ले सकते हैं या नहीं ले सकते। प्लास्टिक भी हमने रिमूव करी है, बॉक्स को ओपन करते हैं। इसी के साथ फ़ोन के वजन की बात करूंगा तो यहाँ पे मिलने वाला है 175 ग्राम का ये फ़ोन। चलिए बॉक्स ओपन कर लिया है हमने और देखना चाहेंगे यहाँ पे सबसे पहले हमारे पास क्या सामान सामने आ रहा है स्क्रीन पर। मुझे ऐसा लगता है कि यहाँ पे कैटलॉग मिलेगी, मगर नहीं। यहाँ पर हमने पाया सिलिकॉन केस और काफ़ी तगड़ा सा ही सिलिकॉन केस है। इसी के साथ बात करेंगे सिम इजेक्टर टूल की। यहाँ पे मिल रहा है छोटा सा, और इसी के साथ साथ यहाँ पे हमें कैटलॉग मिली है कि कैसे फ़ोन इस्तेमाल करना है। डिवाइस को एक साइड पे रखते हैं और देखते हैं डीपर साइड फ़ोन के क्या मिल रहा है। उमूमन हेडसेट नहीं आता है ओप्पो के फ़ोन में, और चलिए देखते हैं यहाँ पर भी बिल्कुल नहीं मौजूद है। अब बात करेंगे एडॉप्टर की। यहाँ पे एडॉप्टर की बात करूँगा तो 5 वाट और 2 एम्पेयर मिलने वाला है, 10 वाट नहीं है ये, यानी कि थोड़ा लगभग देर लगने वाली चार्जिंग के हवाले से। इसी के साथ आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे हमें चार्जिंग वायर मिल रही है, माइक्रो USB चार्जिंग वायर मिल रही है। यहाँ पे टाइप C नहीं मिला है हमें, और हमें USB चार्जिंग वायर से ही काम चलाना पड़ेगा। चलिए डिवाइस को पिक करते हैं और आगे बढ़ते हैं। डिवाइस का स्टिकर रिमूव करते हैं और जानते हैं डिवाइस का लुक कैसा मिलने वाला है। चलिए डिवाइस का स्टिकर रिमूव कर लिया है और क्या ही शाइनी खूबसूरत लग रही है डिवाइस। काफ़ी ग्लैमर छलक रहा है इस डिवाइस में, बहुत ही खूबसूरत है। और ये डिवाइस मुझे ऐसा लगता है स्लिप भी हो सकती है, मगर साइडों का कर्व काफ़ी खूबसूरत है। फिंगरप्रिंट सेंसर भी मिला है बैक साइड पे। 13 मेगापिक्सल का मेन कैमरा मिलेगा 2.2 अपर्चर के साथ। डेप्थ कैमरे की बात करूं और मैक्रो कैमरे की तो दोनों ही 2 मेगापिक्सल के मिलने वाले हैं और 2.4 अपर्चर मिलेगा। इसी के साथ बैक लुक आपने देख लिया अपने सामने। लोअर साइड की बात करूंगा, यहाँ पे मिल रहा है 3.5 mm हेडसेट जैक। और इसी के साथ यहाँ पे मूव करते हैं फर्स्ट माइक्रोफोन की जानी, जो इसी के बराबर में। और इसी के साथ साथ यहाँ पे मौजूद है USB चार्जिंग पोर्ट, स्पीकर ग्रिल मौजूद है। यहाँ पे राइट हैंड पे मूव करेंगे, यहाँ पे मिला है स्विच ऑन ऑफ का बटन। अपर साइड पे इसी के मौजूद है वॉल्यूम अप एंड डाउन की। टॉप साइड बिल्कुल क्लियर है। और बात करूंगा सिम कार्ड की तो 2 सिम कार्ड और एक माइक्रो SD कार्ड यहाँ पे लगा सकते हैं आप अपने फोन में। डिस्प्ले की बात करूंगा तो डिस्प्ले मिल रहा है यहाँ पे धमाकेदार, काफी बड़ा डिस्प्ले IPS LCD के साथ 6.52 इंचेस का HD प्लस डिस्प्ले मिल रहा है। 88.7 स्क्रीन टू बॉडी रेशो मिलेगा, 269 ppi, 480 निट्स मिलेगा। और इसी के साथ बात करेंगे रिफ्रेश रेट की तो 60 Hz मिलेगा। बात करूंगा बैटरी की तो 4230 एम्पेयर की बड़ी बैटरी मिलेगी। आप देख सकते हैं अबाउट फोन में यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें मौजूद हैं। चाहे बात हो एंड्रॉइड वर्जन की तो मिलने वाला है 10। इसी के साथ बताना चाहूँगा यहाँ पे चिपसेट मिलेगा MediaTek Helio P35 12nm के साथ, ऑक्टा कोर प्रोसेसर है, और ये आपकी गेमिंग परफॉर्मेंस को काफ़ी बूस्ट करेगा और फोन को अच्छे से रन करने में मददगार साबित होगा। चलिए कुछ पिक्चर्स कैप्चर करें, आपको दिखाना चाहूंगा इनका रिजल्ट। ये फ्रंट कैमरे का रिजल्ट आप देख सकते हैं मेरी पिक्चर। और नेक्स्ट पिक्चर के मैं मूव करूंगा, यहाँ पे आपको पोर्ट्रेट मोड की पिक्चर है, काफ़ी ज़बरदस्त पोर्ट्रेट मोड में काम करा कैमरे ने A15 के। नेक्स्ट पिक्चर पे मूव करता हूँ, यहाँ पे आप देख सकते हैं ये मैक्रो कैमरे का रिजल्ट है और काफ़ी बारीक बीनी से अच्छा रिजल्ट आया है। इसी के साथ टर्न करते हैं, यहाँ पे हम बात करेंगे स्लो मोशन वीडियो की। आपको यहाँ पर नजरें हैं थोड़ी दौड़ाना और चेक करना, एक फ्लाई यहाँ पे मूव कर रही होगी। इसी के साथ बताना चाहूँगा इस फ़ोन को पाने के लिए 10,000 टाइम एयरफोन की चेकिंग हुई है, टेस्टिंग हुई है, और 10,000 टाइम USB पोर्ट की टेस्टिंग हुई। इसी के साथ 28,000 टाइम ड्रॉप किया गया फ़ोन को टेस्टिंग के लिए 10 सेंटीमीटर से, ताकि फ़ोन अच्छा परफॉर्म करे। इसी के साथ नेक्स्ट पिक्चर पे टर्न करते हैं। ये 13 मेगापिक्सल के मेन कैमरे का रिजल्ट है और दोबारा दूसरा भी आप रिजल्ट देख सकते हैं, काफ़ी इंप्रेसिव है कैमरे का भी रिजल्ट। और इसी के साथ बताना चाहूँ 1 लाख टाइम वॉल्यूम बटन टेस्ट भी किया गया है। क्या ही बात है। यहाँ पर मैं आपको पावर बटन की टेस्टिंग के हवाले से बताना भूल गया था, आपको बताना चाहूँगा 2 लाख टाइम
पावर बटन की टेस्टिंग की गई है और देखा गया है कि कैसा परफॉर्म कर रहा है ये सारे टेस्ट, और उसके बाद काफ़ी जद्दोजहद के बाद ये हमें फ़ोन मिला है। इसी के साथ बताना चाहूँगा यहाँ पे फिंगरप्रिंट सेंसर और फेस अनलॉक की मैं फीडिंग कर रहा हूँ, आप देख सकते हैं कि कैसे परफॉर्म कर रहा है और कितनी रैपिडली वर्क कर रहा है। इसी के साथ बात करूँगा यहाँ पे दो चीज़ें आपको मज़ीद बताना चाहूँगा HD वीडियोस के हवाले से, जो कि 16 घंटे तक आपकी वीडियोस आप चला सकते हैं ऑनलाइन। और अगर गेमिंग के हवाले से बात करूँ तो गेमिंग आप 6 आवर्स तक कंटिन्यू कर सकते हैं। चलिए यहाँ पे हमने फीड कर लिया फिंगरप्रिंट सेंसर और फेस अनलॉक, अब टेस्टिंग करते हैं। फिंगरप्रिंट सेंसर की काफ़ी रैपिडली वर्क कर रहा है, दोबारा चेक करते हैं, ऑसम हो गया। फेस अनलॉक को भी चेक कर लेते हैं, हम देखते हैं काफ़ी क्विकली रिस्पॉन्ड कर रहा है, दोबारा चेक करते हैं, ओके हो गया। दोनों ही चीज़ें काफ़ी बेहतरीन वर्क करी हैं। इसी के साथ बात करूंगा यहाँ पे एक और ऑप्शन की, स्प्लिट स्क्रीन के हवाले से। यहाँ पे आपको स्प्लिट स्क्रीन का भी ऑप्शन मौजूद है कि आया आप एट अ टाइम डुअल स्क्रीन इस्तेमाल कर सकते हैं, चाहे बात हो व्हाट्सअप और यूट्यूब, यानी आप मैसेज भी टाइप कर सकते हैं और यूट्यूब भी देख सकते हैं अपने दोस्तों के साथ। Oppo A15 में आपको मिल रहा है 6.52 इंचेस का HD प्लस डिस्प्ले और इसके स्प्लेंडेड लुक और फैबुलस लुक की क्या ही बात है। क्या आपके दिल को छुआ ये फोन? तो हमें कमेंट करके बताइए। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और चैनल पर नए हैं तो बेल आइकन प्रेस कीजिए। अस्सलाम वालेकुम।